ये है अप्सरा की एक्स्ट्रा डार्क पेंसिल। चलो इसे कुछ रियलिस्टिक ड्रॉ करते हैं। सो विदाउट एनी फर्दर डिले इस नई नवेली पेंसिल का हम चिरहरण करते हैं। मतलब इसकी नोक को सुई जितना नुकीला करते हैं। ये सब विधि होने के बाद हम एक रियलिस्टिक आई बनाएंगे। ये आंख बन ही रही है तब तक में आपको बता दूं कि इस ड्राइंग में मैं सिर्फ ब्लेंडिंग स्टंप, व्हाइट कलर और सॉफ्ट ब्रश ही यूज कर रहा हूं। बाकी कोई सामग्री नहीं यूज कर रहा। चलो ये आंख पर लास्ट हाईलाइट होने के बाद हमारी ड्राइंग कुछ इस तरह दिखाई दे रही है, पर सब लाइट का खेल है, समझाता हूं। क्योंकि ये एक सीधी सादी और भोली भाली अप्सरा ग्रेफाइट की पेंसिल है। ये एक तरफ से लाइट पड़ने पर शाइन करती है। अब 5 रुपए में क्या ही एक्सपेक्ट करोगे। फिर भी मुझे ये पेंसिल बहुत अच्छी लगी, क्योंकि बचपन से यही पेंसिल यूज करता आया हूं। तो ड्राइंग और पेंसिल कैसी लगी ये आप कमेंट में जरूर बताइए, और हमें फॉलो करना ना भूलें। हम मिलेंगे नई वीडियो में। तब तक के लिए राम राम जी भाई।